अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है जाहिद और आप देख रहे हैं ए अजीज़ टेक्निकल चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो प्यारे दोस्तों, अभी आपके सामने है एलजी ब्रांड की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, जिसमें मसला ये है, ये वॉशिंग के दौरान और स्पिन के दौरान बहुत ज़्यादा साउंड करती है। जैसे कि अभी आपके सामने इसमें ड्रम की बहुत ज़्यादा आवाज़ है। इसके साथ ही ये 1 या 2 मिनट चलने के बाद इसकी एलईडी लाइट्स जो है ब्लिंक करना शुरू कर देती हैं और ये काम करना छोड़ देती है। तो हम इसमें भी चेक करेंगे कि इसमें फॉल्ट है क्या, ये साउंड किस चीज़ का है और किस वजह से इसमें एलईडी लाइट्स ब्लिंक करती हैं और ये अपना ये काम करना छोड़ देती है। तो दोस्तों, इसके साउंड से आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि इसके बैरिंग की आवाज़ है, लेकिन अब ये देखना बाकी है कि इसका ड्रम का बैरिंग ख़राब है या इसकी मोटर का इशू है। तो उसको चेक करने के लिए इसका बैक कवर ओपन कर लेंगे। बैक कवर ओपन करने के लिए जितने भी स्क्रू हैं उनको निकाल लेने के बाद कवर को निकालते हैं। तो अभी आपके सामने इसका पुली है और साथ में सामने इसकी मोटर असेंबली है। तो अभी इसकी बेल्ट को हम निकाल लेते हैं और बारी बारी दोनों चीज़ों को तो हाथ से घुमाकर इसको चेक करेंगे कि किस चीज़ में साउंड है। जैसे कभी इसमें साउंड तो है, लेकिन ये आइडिया नहीं हो रहा कि किस में साउंड है। तो हम इसका बेल्ट निकाल लेते हैं और बेल्ट निकाल लेने के बाद ड्रम को और मोटर को दोनों को अलग अलग घुमाकर देखेंगे कि आवाज़ है किस चीज़ की। तो अभी आपके सामने मैं इसका ड्रम मूव कर रहा हूँ तो बिल्कुल स्मूथली वो बगैर आवाज़ के चल रहा है। इसका मतलब इसकी मोटर का फॉल्ट है। तो दोस्तों, इसकी मोटर को मैं हाथ से घुमा रहा हूँ तो इसमें काफ़ी ज़्यादा साउंड है और साथ में इसकी मोटर के ऊपर आपको कुछ नज़र भी आ रही है, यानी कि इसके अंदर पानी गया है और पानी भी अच्छा खासा गया है। जैसे कि इसके अंदर अच्छा खासा जंग लगा हुआ है और इसमें पानी जाने की वजह से इसके बैरिंग जो है खुश्क हो चुके हैं। तो दोस्तों, इसकी मोटर को अभी निकाल लेते हैं। निकाल कर चेक करेंगे कि इसमें वाइंडिंग इसकी ओके है या नहीं। तो इसके दोनों स्क्रू ओपन कर लेने के बाद इसका जैक निकाल लेते हैं, वायर का जैक निकाल लेते हैं। उसके बाद हम इसकी मोटर को निकालते हैं। निकालने के लिए अब वॉशिंग मशीन को इसके डिटर्जेंट बॉक्स की तरफ इसको लटाएंगे, क्योंकि इसका जो पैनल है या फिर इसका जो कार्ड है दूसरी तरफ होता है। अगर आप इसको दूसरी तरफ लटाएंगे, अगर वॉशिंग मशीन के अंदर पानी है तो वो कार्ड के अंदर जाने का खतरा हो सकता है। जब भी आपने वॉशिंग मशीन को लिटाना है तो आप इसको डिटर्जेंट बॉक्स की तरफ ही लिटाएंगे। मोटर को पीछे की तरफ खींचेंगे तो मोटर हमारी बाहर निकल चुकी है। बाहर निकाल लेने के बाद आपके सामने इसको घुमा रहा हूँ तो काफ़ी ज़्यादा इसमें साउंड है। ना सिर्फ साउंड है, इसकी बैरिंग ख़राब हो चुके हैं, बल्कि इसकी वाइंडिंग में पानी जाने की वजह से इसकी वाइंडिंग भी बरस्ट हो चुकी है। इसको हम रिप्लेस करेंगे। तो दोस्तों, इसी तरीके से आप अगर वॉशिंग मशीन में साउंड होता है तो आप उसको चेक कर सकते हैं। बारी बारी इसका ड्रम और मोटर को घुमा कर चेक कर सकते हैं साउंड है किस चीज़ का। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अपनी कीमती राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर किया करें। दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। हाज़िर होता हूँ नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।